हमने रिसीव करी है एक्सीडेंट वैगनआर। जो एक्सीडेंट है उसका बहुत मेजर एक्सीडेंट हो गया था, बहुत ज्यादा डैमेज इसमें हो चुका है, इसमें खर्चा बहुत ज्यादा लगने वाला है कस्टमर का। गाड़ी एक्सीडेंट है, रिपेयर करना है, बहुत से पार्ट्स हम रिप्लेस करेंगे। सारे पार्ट्स हमने ऑर्डर कर दिए हैं, जैसे फेंडर, बोनट, फ्रंट बम्पर, हेडलाइट्स। बैक साइड में रियर डोर भी बहुत मेजर डैमेज हो गया है। तो इसके बिफोर को शॉट अभी दिखा रहे हैं हम आपको, वर्किंग शॉट बहुत जल्दी इसके आने वाले हैं।